नमस्कार दोस्तों। श्री राम नवमी पूजा के इस पावन अवसर पर आयोजित विशाल शोभा यात्रा में उपस्थित सभी राम भक्तों का तिवारी साउंड गढ़वा फ्रॉम झारखंड हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। जय श्री राम। तो तैयार हो जाइए, क्योंकि अब शुरू हो रहा है भक्ति और मस्ती का अनोखा जुगलबंदी। जय श्री राम। AK आप सबके प्यार ने मुझे वापस बुलाया है और ये मेरा फर्ज बनता है कि मैं आप सभी को बेस और साउंड क्वालिटी से रूबरू कराऊं। बाकी जलने वाले जलते रहें और हम ऐसे ही जलाते रहेंगे। आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। आइए अब आपको ले चलते हैं तिवारी साउंड फ्रॉम गढ़वा के हाई क्वालिटी बेस की दुनिया में। ये नहीं कोई म्यूजिक, ये तो राम धुन है जो बजेगी तो दिल में भक्ति, पैरों में जुनून है। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। हम हैं तिवारी साउंड गढ़वा फ्रॉम झारखंड।